15,000 रुपये की बकरी है या। अच्छा, यानी कि इसकी अभी लगभग 50,000 या 50,000 रुपए कम से कम। कम से कम। अच्छा जी, ये देखो 50,000 रुपए लगभग इसकी कीमत हो जाएगी जो। और 8 महीने का ये बकरा हुआ है। ये नस्ल कौन सी है जी? या दूसरी है पहाड़ी नस्ल। पहाड़ी नस्ल बोलते हैं। हाँ। ये पहाड़ी नस्ल है जी, ये देखो बकरी। क्या बच्चा दो महीना में तैयार हो जाता है। 2 महीने के अंदर ही? हाँ, 2 महीने के अंदर। नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका एक नई वीडियो के अंदर स्वागत है जी। इस वक्त मैं पहुंच चुका हूं अपने एक ये भाई है यहाँ पे। आज तक आपने इस फार्मिंग चैनल पे काफ़ी वीडियो देखे जी, अलग अलग फार्मिंग की हमने नॉलेज देने की आपको कोशिश की है। और आज मैं आपके लिए एक ऐसी ही अमेजिंग वीडियो लेके आया हूं जिसके अंदर आप देखोगे कि जब कोई भाई किसान भाई बकरी पालन करता है, ठीक है जी, बकरी पालन में कितना फ़ायदा होता है, ठीक है जी, एक बकरी की कीमत क्या होती है और एक बकरी का बच्चा कितने साल में तैयार हो जाता है, तो सब कुछ मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो आज अपने भाई के पास आ चुके हैं, तो इनसे सब कुछ जानते हैं, डिटेल सब कुछ एक एक बकरी के बारे में। और जैसे कि आप ये देख रहे हो वीडियो के अंदर कि जो भी है इन्होंने एक बकरी का व्यापार करते हैं ये, तो इन्होंने यहाँ पे एक बकरियों का काफ़ी कुछ स्टॉक यहाँ पे रखा हुआ है, तो सब कुछ जानते हैं जी। तो ये है जी, जैसे कि ये देखो जी, आप यहाँ पे पहुँच चुके हैं और ये देखो आप यहाँ पे अलग अलग प्रकार की बकरियाँ हैं इनसे। और ये अपने भाई साहब है। भाई साहब क्या नाम है जी अपना? सुंदर कुमार। सुंदर नाम है जी। सुंदर भाई के पास आ चुके हैं आज जी। तो ये कितनी बकरी है अपने पास? 35 बकरी है टोटल 35 बकरी है हाँ, आपके पास में? बड़ी। ठीक है जी। हाँ, ये देखो जी, टोटल 35 बकरियां हैं जिसके अंदर छोटे मोटे बच्चे सब मिला करके। हाँ, तो जी ये अभी आज ताज़ा ही है क्या? हाँ, अभी यही है। ये देखो छोटे छोटे बच्चे हैं, आज ताज़ा ही इसने बच्चों को जन्म दिया है बकरी ने। तो सुंदर भाई ये बताओ, जैसे कि मान लो किसान भाई आज के समय में देखो अलग अलग फार्मिंग करते हैं, तो कोई भैंसे पालता है, तो कोई बकरी पालन करता है, तो इस बारे में क्या बताना चाहोगे आप? जो बकरी है लगभग क्या कुछ कीमत हो जाती है और कितने मतलब टाइम में तैयार हो जाता है बच्चा? यानी बकरी का बच्चा दो महीना में तैयार हो जाता है। 2 महीने के अंदर ही? हाँ, 2 महीने के अंदर। अच्छा जी। हाँ, जैसे कि आज ये देखो अभी जन्म लिया इसने, ठीक है जी, तो ये 2 महीने के अंदर तैयार हो जाएगा? हाँ, तैयार हो जाएगा। ठीक है। तो आज अगर जो बेचना चाहो तो 15,000 रुपये की बकरी है या। अच्छा, यानी कि ये अभी ब्यागी मान लो, बच्चा दिया है इसने मान लो। ठीक है, 15,000 रुपये की है खुली। अच्छा जी, 15 बकरी है, इसने 3 बच्चा दिया है। अच्छा, 3 बच्चे दे दिए जी। हाँ। और अच्छा, ये तीनों 20,000 रुपये की बकरी है भैया। अच्छा 20,000 रुपये कीमत आराम से? आराम अच्छा से जी। और इस बकरी की उम्र क्या होगी जी लगभग? उम्र बत्ती खीरी है, 2 दांत होई को नहीं। अच्छा अच्छा, 2 दांत का मतलब थोड़ा समझाओ किस तरीके से बोला जाता है? भाई भैंस तो 2.5 साल की हो जाती है। अच्छा जी। या मतलब 2 साल की हुई को नहीं अभी तक। अच्छा अच्छा, 2 साल की हुई नहीं अभी तक। हाँ, और जैसे कि बोलते हैं ना आगे की करवाने के लिए, तो 15 दिन बाद में। 15 दिन बाद में? हाँ, दूसर हो जाएगी। अच्छा अच्छा, 15 दिन। हाँ, ये 15 दिन बाद दोबारा हो जाएगी। ठीक है। अब जब जिस तरह ये 5 महीना में पाछी भी आ जाएगी, फिर 3 बच्चे ले आएगी। अच्छा जी। हाँ, हाँ। और ये एक बच्चा है मान लो, ठीक है जी, तो एक बच्चा अब ये जैसे कि कितने महीने में तैयार हो जाएगा? ये बच्चे 2 महीने में। अच्छा, 2 महीने में तैयार हो जाता है जी। हाँ। ठीक है जी। ये 2 महीने में ना तैयार हो जाएगा। अच्छा, ये 2 महीने में तैयार हो जाता है। ये देखो, यह नस्ल दूसरी है। ये नस्ल कौन सी है जी? यह दूसरी है, पहाड़ी नस्ल। पहाड़ी नस्ल बोलते हैं। ये पहाड़ी नस्ल है जी। ये देखो बकरी, क्या बात है। ये है जी, वाह जी, सुंदर भाई ने काफी जबरदस्त बिजनेस यहाँ पे जमा रखा है। और देखो ज्यादा कोई खर्चे की बात भी नहीं है। देखो बिल्कुल घर के सामने अपना छोटा सा यहाँ पे एक ये सिस्टम बनाया हुआ इन्होंने। 35 बकरियों का स्टॉक है इनके पास में, और 2 महीने में बच्चा आराम से तैयार हो जाता है। और कीमत अगर बताई है तो बकरी की कीमत, जैसे कि अभी इसने बच्चा दिया है जी, मान लो कितने बच्चे दिए हैं? 2 बच्चे दिए हैं। हाँ। 2 बच्चे दिए हैं जी। ये देखो छोटे छोटे 2 बच्चे हैं। और अभी इस बकरी की अगर कीमत क्या होगी लगभग अंदाजा? 15,000। 15,000 रुपए है। देखो जी, 15,000 रुपए है। बकरी 3 बच्चा दिया, उसकी 20,000 की कीमत होगी। अच्छा जी, उसकी 20,000 रुपए। जैसे कि उस 2 साइड वाली बकरी आप देख रहे हो, इसने 3 बच्चे दिए जी। तो 3 बच्चे दिए, तो ये मान के चलो आप 20,000 रुपए इसकी कीमत बताइए। ये देखो जी, छोटे छोटे बच्चे, 3 बच्चे हैं इस बकरे के। इसकी नस्ल कौन सी है जी? ये वाली? ये नॉर्मल देसी नस्ल बोल सकते हैं। तो ये देसी नस्ल कुछ है, एक ये होगी, और जो आपने बताया वो पहाड़ी नस्ल वो अलग है। अच्छा, टोटल 2 ही नस्ल है क्या आपके पास में? अच्छा, और जी, और इसके बारे में ये देखो जी, आगे मैं अभी आपको दिखाता हूँ। जो भाई ने एक थोड़ी सी ही जगह में जबरदस्त यहाँ पे सेटअप लगाया हुआ है। ये देखो, ये इनकी सुरक्षा के लिए जो कुछ भी एक बाउंड्री लगा दी गई है, और ये सारे अंदर है। तो जी सर्दी में किस प्रकार से आप क्या करते हो? अंदर रोक दिया। अच्छा, अंदर जो शेड वो बनाया हो वो लगा देते हो। अगर खाने की बात की जाए क्या कुछ खर्चा ले लेते हैं, तो क्या कुछ खिलाते हो इनको? कोई खर्चा नहीं है।
फिर भी मतलब क्या कुछ खिलाते हो? बाजरी है, कणक है, फील्ड है। अच्छा हाँ, हाँ। बाजरी कणक होगी और थोड़ा हमारे फीड खिलवा दिया। हाँ। ठीक है जी। और घास फूस मान लो? घास फूस सीधी फिरती रहती है, 2 महीने में बच्चा तैयार हो जाता है। अच्छा जी, वाह जी, 2 महीने में, बिल्कुल बहुत बढ़िया। ये देखो जी छोटा सा बच्चा है। ये बच्चा 2 महीने में। और अगर जी इसकी अगर दूध की अगर बात करें तो दूध क्या कुछ इसका बिकता, अगर कोई भाई लेना चाहे तो? महंगा है। अच्छा, फुल महंगा दूध। लगभग फिर भी अंदाजा लीटर के अकॉर्डिंग बताओगे? 2-2.5 ले। अच्छा जी, 2 से 2.5 रुपये लीटर? हाँ, डॉक्टर लेता है सार अच्छा जी हाँ, अस्पताल के अंदर। हाँ बिल्कुल, एक एज ए मेडिसिन भी काफी ज्यादा अच्छा यूज माना जाता है इसका। ये देखो जी 2 से 2,500 रुपए लीटर, जैसे कि भाई ने बताया है। बकरी का दूध जैसे आपको पता ही है, मेडिकल साइंस के अंदर भी अगर आप इसके बारे में जानोगे तो काफी कुछ नॉलेज मिलती है, और कई प्रकार की बीमारियों के अंदर भी इस्तेमाल किया जाता है। ये प्लेटलेट डाउन हो जाती है। हाँ, प्लेटलेट्स डाउन हो जाती है। हाँ, इसलिए काम आता है, जाता है। हाँ ठीक है जी। जैसे कि भाई ने बताया, कई बार क्या है बीमारी के अंदर जब डॉक्टर लोग बताते हैं ना कि प्लेटलेट्स डाउन हो गई है, डेंगू जैसी बीमारी है, तो उसके अंदर भी इसलिए हमने आपको बताया कि कम खर्चे के अंदर आप इस बिजनेस को आप कर सकते हैं जी, बिल्कुल। ये देखो जी, इस बिजनेस को आप आरामदारी से कम खर्चे के अंदर कर सकते हो, और दूध भी अगर आप सेल करते हो तो भी अच्छी खासी कीमत बिक जाती है, और 2 महीने में बकरी तैयार हो जाती है अगर आपको आगे सेल करना हो तो। ये भाई क्या बात है, एक छोटा सा बच्चा माँ का दूध पीता हुआ यहाँ पे। तो भैया जी एक बार ये बताओ कि लगभग कितने बच्चे हैं छोटे छोटे? ये 11 बच्चा है भैया। अच्छा, 11 बच्चे हैं। हाँ। तो एक बार बताओ, जो ये है बकरी सभी, तो जो अभी इसने बच्चा दिया है, तो दूध का जी आप क्या सेल करते हो, बेचते हो, क्या करते हो? ना बच्चा को पिलाता है भैया। अच्छा, सारे बच्चों को पिला देते हो? हाँ। वाह जी वाह, बहुत बढ़िया जी। बच्चों को पिलाते हैं। अच्छा, ये देखो ये छोटे छोटे बच्चे हैं, तो क्या है कि बच्चों को पिला देते हैं दूध, ये आगे सेल नहीं करते हैं। और जैसे भी कोई भी देखो पड़ोस में कोई दूध लेने आ जाता है, मान लो कोई बीमार हो गया तो हाँ, तो फ्री आप दे देते हो वैसे उसको। हाँ, वाह जी, बहुत बढ़िया काम कर रहे हो सुंदर भाई आप। ये कोई भी देखो आसपास में कोई बीमार हो गया, जैसे डेंगू जैसी बीमारी होगी, डॉक्टर ने बताया है, तो वहाँ पे ये फिर दूध उसको ऐसे ही फ्री ऑफ कॉस्ट दे देते हैं, कोई भी उसका चार्ज नहीं लेते हैं, कोई पैसा नहीं लेते हैं। और बाकी अगर मार्केट में देखो बेचना चाहे तो काफ़ी अच्छी कीमत बिक जाती है दूध की भी। और उसके अलावा अगर देखो, जैसे कि 2 महीने में तैयार हो जाता है एक बच्चा है बकरी का। उस बकरी के बारे में हमने आपको बताया है कि अभी क्या है कि 3 बच्चे लेके आई है वो, और 20,000 रुपये, 15 से 20,000 रुपये कुछ कीमत बताई है भाई ने। और ये बकरी है अभी, ये ताज़ा भी आई है। ये जी कौन सी बार अभी बच्चा दिया है इसने? दूसरी बार। अच्छा, दूसरी बार दिया है। इसने दूसरी बार दिया है। हाँ। और उसने जी? उसने दूसरी बार। उस दूसरी बार दिया है, ठीक है वो। और एक ये पहाड़ी नस्ल है, ये जी इसके बारे में? ये पहले यही है। अभी पहली बार बच्चा दिया है इसने। कितने बच्चे दिए जी इसने? एक कौन सा बच्चा है इसका? इसको दूसरा है पहाड़ी नस्ल को। कहाँ है, इधर कहाँ पे है वो? बकरो। हाँ, ये हो रहा। अच्छा, ये देखो पहले तो आप ये देखो, ये होगी जी पहाड़ी नस्ल जो भाई ने बताई है। अभी इसका बच्चा दिखाता हूँ आपको। कहाँ है जी वाली बच्चा दिखाना? ये हो रहा। ये वाला है क्या? ये इसका है? हाँ। अच्छा, ये कलर अलग इसका। हाँ। अच्छा, वो वाला बच्चा है क्या? लास्ट मोर दिखाना। हाँ। ये बकरे का बच्चा है। अच्छा, ये अमृतसरी। अच्छा, ये कौन सा है ये? अमृतसरी नस्ल। अमृतसरी नस्ल। हाँ। अच्छा, ये देखो जी। अमृतसरी। हाँ, अमृतसरी नस्ल है। अच्छा, अमृतसरी नस्ल जैसे भाई ने बताया। देखो मेरे को भी इतना पता नहीं है, लेकिन ये देखो भाई ने अमृतसरी नस्ल। अच्छा, ये बकरा है? हाँ। अच्छा, ये इस वाह, बकरे का बच्चा ये है। कितने साल का हो गया जी? ये अब तक खीरा है, 2 दांत हो गए नहीं है। अच्छा अच्छा, हाँ। ठीक है। तो कितनी उम्र कितनी होगी इसकी? 8 महीने का है। अच्छा, 8 महीने का हुआ है। अच्छा, 8 महीने का हुआ जी, वो अच्छी खुराक देते हो फिर तो आप, बहुत बढ़िया बात है जी। 8 महीने का बच्चा। इसको अगर आप सेल करना चाहो तो क्या कीमत होगी इसकी? इसकी अभी लगभग 50,000 या 50,000 रुपये कम से कम? कम से कम। अच्छा, ये देखो 50,000 रुपये लगभग इसकी कीमत हो जाएगी जो। और 8 महीने का ये बकरा हुआ है, और अमृतसरी नस्ल भाई ने जो बताया है वो है जी। ये बकरे कितने टोटल? एक ही क्या ये? अच्छा, एक बकरा हो गया, और बाकी ये सब जो फीमेल वर्जन है ये है। तो ये थी जी एक वीडियो। अगर कोई भी भाई इन फ्यूचर किसी को अगर पसंद आती है इस प्रकार की फार्मिंग तो कर सकता है। जितने भी हमसे हुआ है कोशिश आप तक हमने एक उचित जानकारी पहुंचाई है बकरी पालन के बारे में। तो ठीक है जी, मिलते हैं फिर किसी ऐसी ही नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।